तो किस बात का इश्क हो गया फिर मैं इसीलिए कह रहा था मैदान इश्क जो है ये बड़ा सुनसान और वीरान मैदान है इस तरफ को वो मुंह नहीं करता और जो करता है वो बहादुर होता वो डरपोक नहीं होते वो हजूर मलंगी बाबा और जैसे लोग होते हैं जो सच्चे आशु होते हैं तो आज उन्हीं के डंके बज रहे हैं। उनके नाम पे जिंदा उनके काम पे जिंदा तो ये जो फरमायाफ़र व फखरी मिलनी। पर फख्र मिलनी फ़कीरी पर फख्र किया रसूल ने नबूवत पर फख्र नहीं किया तो हजूर के तरीक़े जब तक तर इसको हम नहीं अपनाएंगे तो ये बड़ी अच्छी अच्छी बातें हैं सरत की किताबों में लिखी हुई कुरान के अंदर लिखी हुई है हदीसों में बुखारी में मुस्लिम तिर मजीबर सुन नसाई सुन्नऊ और ये दीगर कुतब हादीत जो हैं उसके अंदर रसूल पा की हज़ारों बातें हैं बड़ी बड़ी प्यारी लिखी हुई है जब उस पर अमल नहीं होगा तो वह बातते ही है अल्लाह की बड़ी बड़ी अच्छी बातें लिखी हुई है इतनी मोटी दो किलो की किताब है कुरान पाक आप सबके घरों में पढ़ी हुई है आप सबके घरों में पड़ी हुई है मगर आपने वो किताब पढ़ी हुई नहीं आप हाँ तो उसको लगाते नहीं है ना कहीं रमजान शिनी में होता है किसी का दिल कर पड़ा तो वो मट्टी झाड़ के फिर शुरू हो जाते तो हर वक्त मुसलमान रहना है साल के बाद एक महीने का मुसलमान नहीं

फटे पुराने कपड़ों वाले अपने मुरशद के पास आगे बैठ जाते भेड़ बकरियां चलाने वाले उनके नाम कैसे जिंदा होंगे बगैर पैसे के बाबा फलीदा नाम कैसे जिंदा होगी पैसे तो कोई नहीं थे और यह यहाँ की जिंदगी का मतलब करें ना उनकी जिंदगी और हमारी जिंदगी बिल्कुल एक दूसरे के उलट है बिल्कुल उलट है हम हैं नाम के मुसलमान वो थे हकीकतर मुसलमान उनकी एक एक आदा जो थी वो नजर आती थी कि ये सच्चे मुसलमान हैं और सच्चे आश के रसूल हैं वो कहते नहीं थे दुनिया कहती थी कि आश के रसूल तो अपने जिंदगी में बदलाव लाए तो उससे क्या होगा अल्लाह का फजल अल्लाह की रहमत शामिल हाल हो जाएगी ये पैसा जो है ये अल्लाह की नेमत भी है पैसे के जरिए आप हज कर सकते हैं उम्र कर सकते हैं अच्छे अच्छे काम कर सकते हैं मस्जिदें बनवा सकते हैं दरसनाहे बनवा सकते हैं नए कामों के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं पैसा पूरी चीज़ नहीं है पैसा अल्लाह की नहीं बनता है ये कि अल्लाह कब्जे का हजरत सर गनी के पास पैसा नहीं अमीर तरी बाल दा तो वो सहाबा क़राम के अंदर हजूर ने गनी का खताब किया इतने रिच मैन थे तो पैसा जो है ये कोई हायल नहीं होता इसके इस्तेमाल का अगर तरीका पता हो बड़े बड़े नबी जो है बादशाह हुए हजरत सलमान का जिक्र पाक में वो बादशाह थीर तऊँसम का जिक्र है और बड़े बादशाह हुए तो उनकी बादशाहियाँ जो थी वो उनकी फकीरी पे असरअंदाज नहीं हुई हम जिस नबी का गलमा पढ़ते हैं वो बादशाह नहीं थे बादशाह थे क्या ठीक है ना ये रियात मदीना का नाम नहीं सुना हम लोग ये तो नाम सुना है ना वो प्रैक्टिकल रियात मदीना बनाकर गए थे और रसूल उस स्टेट के प्रेसिडेंट थे

पैदल माल खजानों से भरा नहीं हुआ था तो उनकी जात के ऊपर तो असरअंदाज नहीं हुई मालो दौर हमारे ऊपर ये क्यों जो है दिमाग खराब कर देती है ये बहबूब के बुद्ध हैं इनको निकालते हैं ये सिर्फ अंदर ही अंदर है और है कुछ भी नहीं ये मालो दौर दुनिया मकान के अंदर फंस गई स्पेस की दुनिया के अंदर आकर उलझ गई है ये तेरी अकल के हैं ये सारे हिर पेड़ और पर्दे हकीकत में ना है जमा ना मकान ला हदीस रसूक संगम संग लोग सो रहे हैं क्या लोग सो रहे हैं जब मरेंगे तो बेदार होंगे तो जब मरेंगे तो बेदार होंगे तो उससे पहले हम कैसे मान लें कि हम सो रहे हैं हम तो जाग रहे हैं दुनिया के काम कर रहे हैं सारे काम कर रहे हैं तो हम इस बात पे यकीन कैसे आएंगे अल्लाह के नबी ने ये बात फरमाई है कि लोग सो रहे हैं जब मरेंगे तो बेदार हो जाएंगे तो मतलब क्या होगा कि शौरी तौर पर हम सोए हुए हम जहनी तौर पर जागते हैं हम कहते हैं कि हमारी आंखें तो खुली हैं हम कैसे सोए आंखों का खुलना इसको नहीं कहते दिले पी ना पिकल खुदा से तलब आंख का नूर दिल का नूर नहीं वो चश्मे बसीरत वो और चीज है हमें जो नूर मिला हुआ ये जो आंखों के अंदर है ये नूरे बसारत है ये क्या है नूरे बसारत है ये कुत्तों के पास भी होता है वो भी इसी के साथ देखते हैं बिल्ली के पास भी होता है गधों के पास भी होता है गाय भैंसों के पास भी होता है ये वो आंखें होती हैं ना उसी से वो देखते हैं ना चलते फिरते सारा कुछ करते हैं तो वही काम अगर हमें भी वो मिल गया नूर बसारत तो जानवर में हैवान में और इंसान में फर्क नहीं है हासिल करना है वो नूरे बसीरत जिसके बारे में हुक्म है कि मोमिन की फहमो फरासत से डरो क्यों कि वो अल्लाह के नूर बसीरत से देखता है दुनिया तक जो देखता है ये नूरे बसारत से देखता है और अल्लाह वाले नूरे बसीरत से देखते हैं वो जो कुछ देखते हैं आप बंदे को नजर नहीं आता आप बंदे को नजर नहीं आता कुरान पाक उनको कह रहा है कि ये अंधे हैं अब बज़ाहिर बंदा सही सलामत है आंखें भी हैं कान भी हैं जुबान भी है कुरान कह रहा है नहीं नहीं ये तुम्हें लग रहा है ये डर है पहला सवाल ख़तम अल्लाह वाला गुरूबिन वाला अफसारे मैंने उनकी आंखों पर उनके दिलों पर उनके कानों पर मैंने मोरे लगा दी वो बजहार तुम्हें लगते हैं साथ खाते हैं पीते हैं बोलते हैं ये सारा कुछ जो वो करते हैं देख लिया सुन लिया खा लिया पी लिया सो लिया शादी कर ली बच्चे पैदा कर लें ये तो काम सारे के जानवर कर लेते हैं कुत्ते भी कर लेते हैं तो अगर इंसान इन चक्रों में पड़ा रहा तो इसने क्या किया वही किया जो कुत्तों ने किया हाँ इससे अगर इसने अला दर्जे पे जाना है तो उसके लिए इसको चाहिए कि ये अहकाम की तरफ चल पड़े तो फिर इसका शर्फ जो है फिर ये फरिश्तों से आला हो जाए अगर ये सिमटे तो इंसान है और फैले तो एक पूरा जहान है इसकी वो है ना रामा इकबाल का शेर निगाहें मरदे मोहमेट से बदल जाती है थकदीरें और निगाह आम बंदे के पास भी तो है समझिए तो फिर साबित हुआ वो निगाह और है हमारी निगाह और है। वो निगाह जो है उसके पीछे खुदा का नूर चल रहा है और हमारी निगाह के पीछे क्या है मकर व चल रहे है चक्करबाजियाँ चल रही, रही हैं हमारा दिमाग जो है ये शतानी दिमाग है नफसानियत तो के अलावा सोचते हैं कुछ नहीं है। तो बस ये जहादे अकबर फरमाया रसूल वसलम ने अपने नफ्स के खिलाफ जहाद करना ये अंदर ख्वाहि पैदा करता है खन्नास खन्नास ये अंदर जो बैठा बस उसे डालता है रंग बिरंगे तो इसकी चालों को समझना इसकी हर हरकत में नजर रखना किसी को कहते हैं ये तसव्वुफ तरीकत का रास्ता ये तसव्वुफ का रास्ता क्या है सफाई बातन का डिपार्टमेंट जो है इस्लाम का सूफिया काम यही समझाते हैं यही बताते हैं नफ्स के चक्करों से छुड़वाते हैं अल्लाह की तरफ चलाते हैं तो अल्लाह ताला हम सबको अमल की तोीकता फिर पाएँ वक्त काफ़ी हो गया आप लोगों ने आराम भी करना है सुबह साढ़े नौ बजे फिर महफे शुरू होगी आप लोगों ने वक्त पर बाज़ फजर उसके बाद फिर कुरान खान भी मज़ार के पास करें उसके बाद फिर नाश्ता वगैरह करके कोशिश करें साढ़े नौ बजे तक सब लोग दरबार शरीफ के अंदर हों आपने मेरी बातों को सुना आप लोग इस सर्दी में रात के इस पहल जो यहाँ बैठे हैं ये अल्लाह रसूल और यह अल्लाह की मोहब्बत का मुँह बोलता सबूत है ये अहले ईमान की, है। की निशानियाँ हैं तो किसके पास टाइम है लोग तो, तो दुनिया के बखेड़ों से जान छूटती होटलों में गए होते हैं ताज खेल रहे होते हैं, पता नहीं क्या क्या, क्या कुछ करते हैं तो जो ये पाक महफलों में आ गया में आता है कि वो नूरानी फरिश्ते उनके पैरों के नीचे अपने नूर के पर बिछा देते रसूल पाक ने फरमाया तो आप खुश नसीब हैं कि आपको इस बारगाह में आने के अल्लाह ने तोहफी फरमाई जिसे चाह दर पे बुला लिया आप सब खुशकिस्मत हैं कि आपको उन्होंने अपने दर पर बुला लिया जिसे चाह दर पे बुला लिया जिसे चाह अपना बना लिया ये बड़े कर्म के हैं फैसले ये बड़े नसीब की बात है आते हैं वो तो ही जिनको सरकार बुलाते हैं तो आप खुश नसीब हैं तो अब आराम करें सुबह इन शात होगी फिर आपको कुछ ना कुछ बताते रहेंगे तो अदब मोहब्बत ये कानून है इसको आपने हमेशा पल्ले बांध कर रखना है तो अल्लाह ताला हम को मोहब्बतें बांटने की तोफ़ी तफ़र फरमाए मोहब्बतें करने की तो फरमाए बहुत शुक्रिया भी अस्सलाम।